जी हाँ दोस्तों, आज जो है काफ़ी धमाकेदार वीडियो होने वाला है। आज करने वाले हैं कंप्लीटली साउंड टेस्ट बिटवीन बोस्टोन 350 वर्सेज बोस्टोन 1000। गाइज देखेंगे दोनों में से यहाँ पे कौन सा बेस्ट रहेगा। और हाँ गाइज, हमें थोड़ा इंस्पायर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पे जाके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। सो प्रजय हियर, वेलकम टू अवर चैनल ई टेक एंड लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। सो गाइज अगर बात करें पे प्राइस की, तो बोस्टोन 350 अवेलेबल है फ्लिपकार्ट के ऊपर ऑन द प्राइस ऑफ द 1500 रुपीज़ और बोस्टोन 1000 भी अवेलेबल है फ्लिपकार्ट, अमेजोन और बोट की वेबसाइट के ऊपर जिसका प्राइस है 3000 रुपीज़। लेकिन ड्यूरिंग द सेल हमें ये मिल गया था 2000 रुपीज़ में। तो बेस्ट बाय लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में नीचे। अगर बात करें यहाँ पे साइज़ की, तो बोस्टोन 1000 जो है वो काफ़ी बड़ा है कंपेयर टू बोस्टोन 150, ऑलमोस्ट 3 टाइम्स बड़ा है। और हाँ, यहाँ पे जो फैब्रिक मटेरियल है वो आपको मिल जाएगा आउटर साइड, जो मेटल के ऊपर पूरा कवर किया गया है। यहाँ पे इंटीग्रेटेड कंट्रोल विद ड्यूअल रेडिएटर्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक छोटा सा पोर्ट है जिसे आप यहाँ पे ओपन करोगे तो उसके अंदर यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट, माइक्रो एसडी कार्ड और ऑक्स इंसर्ट मिल जाएगा। बोस्टोन 150 जो है गाइज वो पूरा आता है यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट बॉडी से और ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और यहाँ पे भी आपको लेफ्ट साइड में पूरे इंटीग्रेटेड कंट्रोल मिल जाते हैं। तो दोनों ही यहाँ पे वाटर रेजिस्टेंस के साथ आपको मिल जाते हैं। इसे आप इजीली कैरी कर सको, इसके लिए यहाँ पे आपको हैंडल भी छोटा सा एक प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे पीछे एक पोर्ट है जहाँ से आप इसके अंदर माइक्रो एसडी कार्ड तो इंसर्ट नहीं कर सकते, लेकिन ऑक्स यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। सो पोर्ट वाइज दोनों के दोनों काफ़ी अच्छी तरीके से आपको प्रोटेक्शन देंगे अगेंस्ट रेन या तो फिर वाटर स्प्लैशेस। सो कैरी करने में कंफर्टेबल जो है गाइज वो रहेगा हमारा बोस्टोन 350। अगर आप पार्टी मिक्स के लिए सोच रहे हो तो आप जा सकते हो बोस्टोन 1000 में। तो दोनों ही स्पीकर को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है इंडिविजुअल मोबाइल से, दोनों का जो वॉल्यूम है वो मैक्सिमम कर दिया है। तो आइए शुरू करते हैं ये टेस्ट। यहाँ पे आपको 10 वोट वर्सेस 14 वोट अगर सिलेक्ट करना हो तो गाइज डेफिनेटली मैं जाऊंगा पार्टी मिक्स बोस्टोन 1000 के साथ। काफ़ी यहाँ पे सुपर्बली ये साउंड करता है और काफ़ी लाउड है और बेस इफेक्ट भी आपको वहाँ पे फील होता है। जो बोस्टोन 350 है वो थोड़ा कॉम्पैक्ट है। अगर आपको कॉम्पैक्ट ब्लूटूथ स्पीकर ज़्यादा पसंद है और इसके अंदर भी गाइज यहाँ पे बेस अच्छा ही है, लेकिन गाइज जो बेस फील आना चाहिए वो आपको मिलता है बोस्टोन 1000 में। सो अगर आप कॉम्पैक्टनेस के लिए अगर जाना चाहते हो तो यू शुड गो विद दी बोस्टोन 350। सो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। मुझे बताइए कमेंट्स में और कौन सा यहाँ पे आपको कंपटीशन देखना है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।